दोस्तों ये आदमी अपने इस बड़ी सी कैंची से इस ट्यूबवेल के पानी को काट देता है और काट कर ये यहाँ से भाग जाता है। फिर जब ये किसान अपने इस ट्यूबवेल के पास आता है तो अपने कटे हुए ट्यूबवेल के पानी को देखकर हैरान हो जाता है। फिर कहता है ट्यूबवेल का पानी निकल तो रहा है लेकिन जाके धर रहा है और इसे छूने पर भी इसे कुछ समझ नहीं आता है। तभी उतने में ही यहाँ ये आदमी आकर कहता है, वह क्यों परेशान खड़ा है? तब ये आदमी कहता है, अबे इधर देख मेरा ट्यूबवेल का पानी कट गया है। फिर ये आदमी कहता है, हाँ तो इसमें परेशान होने की कौन सी बात है, इसे तो मैंने ही काटा है। तब ये आदमी कहता है, वो कैसे? फिर ये आदमी कहता है, इस कैंची की मदद से। और जब ये बोलकर ये जाने लगता है तब ये आदमी जाकर कहता है, भाई बता कितने पैसे लेगा पानी ठीक करने का? फिर ये आदमी कहता है, पूरे 10,000 रुपए। तब ये आदमी कहता है, चल ठीक है देता हूँ। फिर जो आगे हुआ वो देखने से पहले श्री राम जी के नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब